मेरे साइड का ये होगा कि ये पहले से जाती है वो थोड़ा सा ऊपर प्लस की नीचे की तरफ करना ताकि यहाँ से कंप्रेशन हाँ ये तो बहुत अच्छा था। हम थोड़ा सा वॉक करके बैठे बहुत लाइट फील हो रहा है। देखिए के पीछे ये जो बैक से पैर में आ रहा है वो कैसे कहाँ से कहाँ तक आ रहा था आपके पैर? खड़े होकर आगे तक इसमें कैसा फील हुआ? थोड़ा सा लग रहा है बट उतना नहीं लग रहा है। पहले मैं इतना नहीं कर पाई थी टू बी ऑनेस्ट। अभी मुझे नहीं हो रहा है। विदिन 5 मिनट्स में ज़्यादा नीचे झुक पा रहे हैं अभी। हाँ मतलब यकीन नहीं हो रहा है मुझे, बट ठीक है। वापस हो गया।